बिल्कुल ठीक कह रहे हो शिनचैन, मुझे भी बिल्कुल ऐसा ही लग रहा है। ये फैमिली भी बिल्कुल हमारी जैसी लग रही है। हमारी गाड़ी भी बिल्कुल एक जैसी है। नहीं शिनचैन बेटा, गाड़ी एक जैसी नहीं है, बहुत फर्क है दोनों गाड़ियों में। ध्यान से देखोगे तो समझ में आएगा तुम्हें। दोनों की कीमत भी काफी अलग है। कौन सी गाड़ी महंगी है हैरी? ये पूछना जरूरी है क्या? रहने दो। अरे हाँ, उनके डैड का हेयर स्टाइल बहुत ही अच्छा है। उनकी मॉम का स्वेटर भी बहुत अच्छा है। हिमावारी भी बहुत शांत बैठी है। उनका शीरो नहा कराया है। बस मैं उस लड़के से ज्यादा स्मार्ट हूँ, क्यों है ना? ऐसा नहीं है।